अगर आप फॉरवर्ड लंज करते हो तो फोकस क्वाड्स पे होता है। अगर आप रिवर्स लंज करते हो तो फोकस ग्लूट्स पे होता है। फॉरवर्ड लंज में अगर चेस्ट अपराइट रखोगे तो क्वाड्स टारगेट होती है। फॉरवर्ड लंज में थोड़ा बेंड करोगे तो ग्लूट्स एक्टिवेट होती है। अगर वेट लेग के बाहर है तो एब्डक्टस हिट होते हैं। अगर वेट लेग के अंदर है तो एडक्टस हिट होते हैं। ऐसे और वर्कआउट टिप्स के लिए बिल्ड बाय बट को फॉलो कर लो।